हमने भी पहचानी खुशबू कुमकुम चंदन रोटी की, हमने भी देखी है, हमने भी देखी है चमचो, हमने भी पहचानी खुशबू कुमकुम चंदन रोटी की, हमने भी देखी है चमचम, हमने भी देखी है चमचम बिंदी बिंदी पायल मोली की। फिर भी मैं कभी तालिकता हूँ देश प्रेम और बोली की, फिर भी मैं कभी तालिकता हूँ देश प्रेम और बोली की, क्योंकि मैंने पीर सुनी है देश प्रेम और बोली की, क्योंकि मैंने पीर सुनी है देश प्रेम और बोली की। हिंदी भाषा मातृभूमि के आकर्षण भी गाती थी, हिंदी भाषा देश प्रेम के आकर्षण भी गाती थी, मातृभूमि को शब्दों में आकर्षण सुनाती थी, हिंदी भाषा स्वयं ब्रह्म का ज्ञान हमें करवाती थी, शास्त्रों की भाषा में सरस्वती सुनाती थी, शास्त्रों की भाषा में सरस्वती सुनाती थी। अपनी जनता भूल चुकी है, अपनी जनता भूल चुकी है स्वयं हमारी भाषा को, अपनी जनता भूल चुकी है स्वयं हमारी भाषा को, जैसे पांडु भूल गए थे द्रौपदी राम ने भाषा को। अंग्रेजी ने बना दिया है दासी अपनी भाषा को, अंग्रेजी ने बना दिया है दासी अपनी भाषा को, अपनी भाषा से स्वतंत्रता की आशा को। कि अब दो पंक्तियां जो कहना चाहता हूं कि मैं इस भाषा की आतुरता का चारण हूं, मैं इस भाषा की आतुरता का चारण हूं, शब्दों की व्याकुलता का उच्चारण हूं, इसीलिए इस भाषा का अधिकार जगाने निकला हूं, मैं रोती अपनी भाषा की व्यथा सुनाने निकला हूं, मैं रोती भारत भाषा का जयकारों में गाते रहिए, गावा सिंधी माता है, जयकारों में गाते रहिए, गावा सिंधी माता है, जाकर देखो लाल किला जो खुद अंग्रेजी गाता है, संविधान में पढ़कर देखो अपनी हिंदी भाषा को, अंग्रेजी भाषा लिखती है इंडिया की परिभाषा को। तो मैं लिखता हूँ कि संविधान में पढ़कर देखो अपनी हिंदी भाषा को, अंग्रेजी भाषा लिखती है इंडिया की परिभाषा को, और हिंदी भाषा छुपी शर्म से बच्चों की पाठशाला में हम देखते हैं केवल सरकारी स्कूलों में हिंदी बच्ची है, तो हिंदी भाषा छुपी शर्म से बच्चों की पाठशाला में हिंदी भाषा उदय मचाती है शब्दों की माला में, और हिंदी भाषा नहीं बनी है अंग्रेजी में अर्पण को, और हिंदी भाषा नहीं बनी है बेशर्म से। अपमानों की रोज कहानी होती है हिंदी भाषा पानी पानी होती है, और हिंदी भाषा जहां उदय है बच्चों की किरकारी में, हिंदी भाषा जहां कटारी है शब्दों की क्यारी में, हिंदी भाषा जहां उदय है बच्चों की किरकारी में, मैं शब्दों की क्यारी से संवाद जताने निकला हूं, और मैं इस घायल भाषा को अधिकार दिलाने निकला कि जब भाषा पर पाश्चात्य की छाया हो जैसे चंदा सूर्य ग्रहण में छाया हो, और धर्म रीति परंपरा सब दंडित हो, भाषा का पूजक हो जाना दंडित हो, धर्म रीति और परंपरा सब खंडित हो, भाषा का पूजक हो जाना दंडित हो, तब केवल आवश्यकता है संविधान समझाने की, शासन को नहीं जरूरत अंग्रेजी अपनाने की, और जनता को आदेश सुना दो। तब मैं लिखता हूं कि तब केवल आवश्यकता है संविधान समझाने की, शासन को नहीं जरूरत अंग्रेजी अपनाने की, जनता को आदेश सुना दो, भाषा और नहीं होगी कि भारत में रहने वालों को हिंदी के नहीं होगी। एक गुजारिश आपसे कि अब सब हिंदुस्तानी सोच विचार और काम करो, भाषा को गौरव देकर सार्थक अपना नाम करो, और भारत को भारत बोलो, भारत